है बीपीए नेटवर्क और आप देख रहे हैं बीपीए न्यूज। भवानी मंडी से अख्तर अली कांग्रेस सेवा दल की ट्रेनिंग के लिए गुजरात रवाना। अखिल भारतीय कांग्रेस सेवा दल द्वारा दिनांक 17 अक्टूबर से 19 अक्टूबर 2021 को गुजरात के मेहसाणा में 3 दिवसीय प्रशिक्षण शिविर आयोजित किया जा रहा है, जिसमें भाग लेने के लिए भवानी मंडी निवासी राजस्थान प्रदेश कांग्रेस सेवा दल संयुक्त सचिव अख्तर अली गुजरात जा रहे हैं। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस सेवा दल के अध्यक्ष हेम सिंह शेखावत ने अख्तर अली का नाम दिल्ली मुख्यालय भेजा था। वहां से अख्तर अली को फोन द्वारा सूचना दी गई। शनिवार को देहरादून एक्सप्रेस से कोटा और वहां से संपर्क क्रांति एक्सप्रेस से अहमदाबाद मेहसाणा जाएंगे। बीपीए न्यूज संवाददाता किशोर तंवर की रिपोर्ट, भवानी मंडी राजस्थान से खबर।